गुड मॉर्निंग, हेलो एवरीबॉडी। सुबह का बज रहा है 7। हम लोग उठ गए हैं गैंगटॉक में। आज देखो हम लोग को नाथुला का तो परमिट मिला नहीं, कोई मिलिट्री मीटिंग्स के कारण नाथुला क्लोज कर दिया। नाथुला हम लोग कल जाएंगे, तो हम सोचे जो नाथुला से बेटर आज अगर रुक रहे हैं तो आज गैंगटॉक का लोकल साइट देख लेते हैं जो है। जैसे ताशी व्यू पॉइंट है, एक कोई वाटरफॉल भी है आसपास में। एंड इवनिंग में आई विल ट्राई रोप वे। देखते हैं और भी जो जो चीज़ बेटर डील जहाँ जहाँ लगेगा वो सारा कुछ करेंगे। अगर डील लगा वैल्यू फॉर मनी है तो फ़िलहाल तो हम ब्रश वगैरह किए हैं। पानी यहाँ का बहुत ज़्यादा ठंडा है। जाते हैं, स्नान वगैरह करेंगे एंड देन फिर टैक्सी देखते हैं, कोई टैक्सी अगर मिल जाए तो फिर टैक्सी पकड़ेंगे। और का मैं एक बार वेदर आपको दिखा देता हूँ।